Good morning everyone, how you guys are doing? I hope you guys are doing really good. So today in this video we are going to discuss the first paper of B.Ed. Shaikshik Prashasan Prabandhan Evam Primary Shiksha, Educational Administration Management and Environmental Studies. And you know what, why this video is very important? Because we are going to discuss this for English medium student. It means all the question will be in English and the answer also will be given in the English language. So those who are going to write exams in English language, this video is the most important for you, because we have discussed very important questions which has been asked in examination repeatedly. So without peeping around the bus, hello English medium students, let's get started the video. Alright, so today we'll begin the video with the first question, which is regarding educational administrations, and we'll take a look what is the meaning, nature and the other details of the educational administration. So let's start the video. First one, the meaning of the educational administrations. First we have to think about your schools or your coaching or your classes. There are some administration persons who take care of all the process of the educational institutes, like your principals, your teacher, your HOD. These persons are known as the staff of the education systems, and these are the actually administrator of the educational system. So just take a look at the meaning, right? Educational administration is the regard as the process. You can also write the educational administration is the known as the process of integrating the appropriate human and the material resources. What integrating means, you know, जोड़े रखना या बनाए रखना या संबंध स्थापित करते रहना. तो educational administration is known as the process of integrating the appropriate human and the material resources that are available to MED. That are available, जो भी हमारे पास human resources और हमारे पास material resources है, उनके आपस में स्वार्थ और संबंध बनाए रखना, ये क्या काम होता है administration के. और क्या करता है, and effective for achieving the purpose of the program of an educational institute. जो हमारे educational institute हैं उनके जो purpose है, शैक्षिक संस्थानों के जो उद्देश्य हैं उसको effectively प्रभावी पूर्ण से achieve करने का काम क्या करती हैं, educational administration कहती है. तो English में एक बार और देख लेते हैं दोस्तों कि education administration is the regard as or is the known as the process of integrating the appropriate human and the material resources that are made available and made effective for achieving the purpose of the program of an educational institute, right? चलिए बहुत अच्छा, अब थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे. देखिए, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन डजंट रेफर टू ओनली अ सिंगल प्रोसेस. एक प्रोसेस नहीं होता, इट्स लाइक अ ब्रॉड अम्ब्रेला एनकम्पैसिंग द नंबर ऑफ प्रोसेस. एक यू नो, ये एक छोटी सी एक सिंगल प्रोसेस नहीं है, इसमें कई सारे प्रोसेस होते हैं. सॉरी, एनकम्पैसिंग द नंबर ऑफ प्रोसेस सच एज, कौन कौन से प्रोसेस होते हैं, जैसे प्लान करना, लाइक इफ यू आर डूइंग समथिंग इन योर स्कूल्स यू हैव टू प्लान दैट, राइट? यू हैव टू प्लान हाउ यू विल स्टार्ट योर एजुकेशन, यू विल प्लान हाउ यू विल स्टार्ट योर क्लास एंड हाउ विल यू टेक केयर ऑफ द स्कूल्स. सो फर्स्ट थिंग, यू हैव टू प्लान, यू हैव टू ऑर्गेनाइज, यू हैव टू डायरेक्ट द टीचर टू स्टूडेंट टू अदर स्टाफ, कोऑर्डिनेशन, यू हैव टू मेक अ कोऑर्डिनेशन विद द स्टूडेंट्स, विद द टीचर, विद द पेरेंट्स ऑफ द टीचर. सो दीज आर वॉट, दीज आर द मेनी प्रोसेस विच मेक्स एन एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन. सो इन कंपोजिंग द नंबर ऑफ प्रोसेस सच एज प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, डायरेक्टिंग, कोऑर्डिनेटिंग, कंट्रोलिंग एंड इवेल्युएटिंग द परफॉर्मेंस. एग्जैक्टली, एट द एंड ऑफ द क्लास यू हैव टू इवेल्युएट, आपको मूल्यांकन करना है दैट हाउ वॉज द टीचिंग प्रोसेस, कि बच्चों को कितना प्राप्त हुआ, आपको मूल्यांकन करना है, यू हैव टू इवेल्युएट, राइट? तो ये वर्ड्स आप याद रखिए कि एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन के कौन कौन से कार्य होते हैं और कौन कौन से क्षेत्र होते हैं और वो कौन कौन से प्रोसेस मिलकर एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन बनते हैं. द प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, डायरेक्टिंग, coordinating, controlling and evaluating the performance, right? Okay, the same situations course को ये तो एडमिनिस्ट्रेशन की बात हो गई. अब एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन में द सेम कोर्स इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन, द कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन इज एप्लीकेबल इन द केस ऑफ एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन विच हैज सर्टेन पर्पस और गोल टू फिल. एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन का क्या होता है, कुछ निश्चित सर्टेन गोल होता है, पर्पस होता है फुलफिल करने के लिए, प्राप्त करने के लिए, हासिल करने के लिए. चलिए थोड़ा सा और एक्सप्लेन करेंगे. इन ऑर्डर टू अचीव द पर्पस और गोल,
The head of the education organization plans carefully the various programs and activities. Okay, hence the educational organization may be भाई कौन हो सकता है educational organization कौन कौन हो सकता है school, college, university. Okay, the head of the school, college, university organize these program and activities with the cooperation of किसके cooperation से दोस्तों from the teacher, parents, student. ठीक है अब आइए ही शी मोटिवेट्स देम कौन द हेड ऑफ द एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन ही और शी मोटिवेट्स देम एंड कोऑर्डिनेट द एफर्ट ऑफ द टीचर एज वेल एज डायरेक्ट एंड एक्सरसाइज कंट्रोल ओवर देम ही शी इवेल्युएट द परफॉर्मेंस एंड द प्रोग्रेस इन अचीविंग द पर्पस ऑफ द प्रोग्राम जो प्रोग्राम हम कर रहे हैं जो एजुकेशन का एम है ऑब्जेक्टिव्स है जो उद्देश्य है उसको हम इवेल्युएट करते हैं और चेक करते हैं कि प्रोग्रेस कितना अचीव हुआ है राइट चलिए He provides the feedback to them and bring the modifications if the required in the plans and the program of the school or college or university. So the totally of these purpose process which are directed towards the realizing achieving the purpose or the goal of the education institute. Right? चलिए ये हमारा हो गया total education administration के बारे में अब आप इसके बारे में आप आसानी से लिख सकते हैं मेन चीज़ आपको इसमें याद रखना है क्या दोस्तों प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशंस डायरेक्टिंग कोऑर्डिनेटिंग कंट्रोलिंग एंड इवैल्यूएटिंग इसके बिहा पे आप बहुत बेहतरीन बना सकते हैं बिकॉज आई नो यू गाइस आर फ्रॉम इंग्लिश मीडियम एंड यू हैव अ रियली गुड टैलेंट टू नरेट द सेंटेंसेस एंड आई नो वंस यू हैव गॉट द वर्ड्स बस फाड़ दोगे बस लिख के आ जाओगे आई बिलीव सो तो चलिए लेट्स टॉक अबाउट द नेचर ऑफ द एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन व्हाट कैन बी द नेचर प्रकृति क्या हो सकती है लाइक दिस अ वेरी गुड क्वेश्चन है तो एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन डजंट रेफर ओनली अ सिंगल प्रोसेस दिस इज द नेचर की यह क्या होता है दिस इज द सम ऑफ सो मेनी प्रोसेस राइट कौन कौन से प्रोसेस फिर से वही बात करेंगे हम प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशन डायरेक्टिंग तो ये क्या होता है इन सब का एक सम होता है एक योग होता है एक क्या होता है दोस्तों समरी होता है एक कोई एक प्रोसेस नहीं होता एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन राइट चलिए दूसरा बात एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन इज़ अ नॉन प्रॉफिट मेकिंग टास्क ठीक है इट्स नॉट नॉन प्रॉफिट मेकिंग ये मतलब आपको कोई फ़ायदा या लाभ या पैसे कमाने वाला नहीं होता ठीक है ये क्या होता है एक नॉन प्रॉफिट मेकिंग टास्क होता है एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन इज़ द प्राइमरली अ सोशल एंटरप्राइज एज इट इज़ द मोर कंसर्न्ड विद द ह्यूमन रिसोर्स दैन द मटेरियल रिसोर्सेज ये दोस्तों एक क्या होता है एक सोशल इंटरप्राइज होता है हमारे लिए एक सामाजिक कार्य का भी कार्य करता है ठीक है क्योंकि यह ह्यूमन से ज़्यादा कनेक्टेड होता है कंपेयर टू द मटेरियल रिसोर्सेज ठीक है हमारे ह्यूमन रिसोर्स एग्जाम्पल के तौर पर स्कूल में कैसा पढ़ाया जा रहा है ये इस बात पर ज़्यादा डिपेंड करता है कि टीचर कैसा पढ़ाते हैं हालांकि इस बात पर कम डिपेंड करता है कि टीचर्स के जो मटेरियल्स हैं लाइक ब्लैक बोर्ड या फिर बुक्स तो सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है किस पे ह्यूमन रिसोर्सेज पे राइट एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन इज़ द मोर एन आर्ट देन अ साइंस ये एक कला भी है कि आप कैसे एडमिनिस्ट्रेट करते हैं साइंस तो है ही लेकिन एक कला भी है द रीज़न इज़ दैट ह्यूमन रिलेशनशिप प्रिवेल्ड हियर कांट बी मेंटेन बाय एन सेट ऑफ फार्मूला एग्जैक्टली मतलब कोई ऐसा नहीं कि आपने फार्मूला सेट कर दिया और ह्यूमन इंसान उस पर चल रहा है नहीं इट्स एन आर्ट आपको क्या करना है उस पर चलना है आपको उसको देखना है अब आइए ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन हमारे क्या उद्देश्य हो सकते हैं हमारा फ़ायदा क्या है एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन से टू प्रोवाइड द प्रॉपर एजुकेशन टू स्टूडेंट राइट टू एंश्योर अप्रोप्रिएट यूटिलाइजेशन ऑफ द रिसोर्सेज आप सबसे पहले तो आपने एक प्रॉपर हमें क्या करना है एजुकेशन सिस्टम देना है बच्चों को हमें ये भी चेक करना है कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं उसका अप्रोप्रिएट मतलब सही तरीके से यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है टू इंश्योर द प्रोफेशनल एथिक्स एंड द प्रोफेशनल डेवलपमेंट अमंग द टीचर कि टीचर कैसा कर रहे हैं टू ऑर्गेनाइज एजुकेशनल प्रोग्राम फॉर एक्विटिंग स्टूडेंट विद आर्ट ऑफ डेमोक्रेटिक लिविंग एंड गिविंग देम एक्सलेंट ट्रेनिंग इन द डेमोक्रेटिक सिटीजनशिप हमें क्या करना है दोस्तों विद्यार्थियों में एक एक्सलेंट ट्रेनिंग देना है डेमोक्रेटिक सिटीजन एक लोकतांत्रिक व्यक्ति बनाने के लिए हम क्या करते हैं उसमें प्रशिक्षण करते हैं कि समाज के प्रति के अच्छा व्यक्ति बने समझ में आ रही नहीं आ रही है बिल्कुल दोस्तों बस छाप के आ जाना अब कुछ और देखते हैं टू मोबिलाइज द कम्युनिटी मतलब पूरे समाज को एकजुट करने के लिए ठीक है मोबिलाइज करने के लिए टू ऑर्गेनाइज को करिकुलर एक्टिविटीज़ इफेक्टिवली जो हमारे पढ़ाई के साथ साथ दूसरे को करिकुलर एक्टिविटी है उनको भी ऑर्गेनाइज करना टू गेट द वर्क डन जिस कार्य के लिए हैं वो पूरा करना टू प्रिपेयर स्टूडेंट फॉर टेकिंग देयर प्लेस इन द वेरियस वोकेशंस एंड द एवेन्यूज ऑफ द लाइफ जिंदगी के विभिन्न पहलुओं में अपने विद्यार्थियों को अपना
स्टैंड डिसीजन अपना स्थान बनाने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, छात्रों को तैयार करते हैं टू इंश्योर द क्वालिटी इम्प्रूवमेंट ऑफ एजुकेशन। हम ये इंश्योर करते हैं कि हमारी क्वालिटी क्या है, इम्प्रूव हो रही है एजुकेशन सिस्टम की नहीं। सो दिस ऑल आर व्हाट, दिस ऑल आर नथिंग बट द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन। आई रियली होप दैट यू आर गेटिंग द वर्ड्स एंड यू विल ईजिली राइट इन द एग्जामिनेशन। बट नाउ लेट्स डिस्कस द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, दैट इज व्हाट द स्कोप ऑफ द एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन। इन हिंदी वी से दैट द एरिया लाइक द क्षेत्र, लाइक क्षेत्र क्या होते हैं, इसका स्कोप क्या होते हैं। चलिए, सो एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन इनकॉम्पासेस ऑल द लेवल ऑफ एजुकेशन इन द ज्यूरिसडिक्शंस। जो हमारा एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन का स्कोप है, क्षेत्र है, वो केवल एक स्तर पर सीमित नहीं होता। एजुकेशन सिस्टम के जो भी लेवल होते हैं ना, सब पे लागू होता है। जैसे कि प्राइमरी लेवल पे, सेकेंडरी लेवल पे, एलिमेंट्री लेवल पे, हायर सेकेंडरी पे और हायर और टर्शियरी एजुकेशन, तो इन सारे चीज़ों पे लागू होता है। जब स्कोप की बात आए, ठीक है, और आप 15 नंबर में पूछ दे या 8 नंबर में पूछ दे, तो आप थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा, ठीक है। प्री प्राइमरी या फिर प्री स्कूल एजुकेशन, एलिमेंट्री और प्राइमरी एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन, हायर सेकेंडरी या फिर पोस्ट सेकेंडरी एजुकेशन और हायर और टर्शियरी एजुकेशन, तो इस सब पे क्या होता है, एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन काम करता है। दीज ऑल आर द स्कोप ऑफ द एजुकेशन। अगर स्कोप की बात करें तो स्कोप में ये भी लिखिए, प्लानिंग में, ऑर्गेनाइजेशन, डायरेक्टिंग, कोऑर्डिनेटिंग, सुपरवाइजिंग, कंट्रोलिंग, इन सब में क्या करता है दोस्तों, इन सब में एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन काम करता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर समझ में आ गया तो दोस्तों प्लीज कमेंट में बताइए कि यह वीडियो आपको कैसी लगी, इसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं, आई रियली होप, सॉरी, दिस वीडियो वॉज ऑल अबाउट फॉर द इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट, सो आई थिंक आई शुड टॉक इन इंग्लिश बिकॉज आई थिंक यू गाइस फील मोर कंफर्टेबल इन इंग्लिश, राइट। So I really hope that this video is helpful for you and you have got some words and you have got some idea that how will you write in examination if this question is being asked, like educational administration, meaning, nature and other things. And definitely trust me, in your B.Ed examination you are definitely going to get one questions with maybe 8 marks or 15 marks, but definitely you are going to get some questions from these points, okay. So I hope I have explained well, but it's depend on you. Please let me know in the comment box that how was this class and it was helpful for you or not. I really eagerly waiting for your feedback in the comment box. So far dosto, if you haven't subscribed my channels, do click on the red icon and subscribe my channels, and if you like this video, do like and please don't forget to share it with your friends. Thank you so much for watching. See you in the next video with the new topic. Tab tak apna khub khyal rakhiye, take care dosto, jai hind, jai bharat.